फ्रिज को हाथ लगाते ही करंट लगा। ये मजाक नहीं, ये डेंजरस सिग्नल है। सबसे पहली वजह अर्थिंग मिसिंग। अगर घर में प्रॉपर अर्थिंग नहीं है तो लीकेज करंट बॉडी में फील होता है। दूसरी वजह इंटरनल वायरिंग फॉल्ट। फ्रिज के अंदर कोई वायर बॉडी से टच हो जाए तो पूरा बॉडी करंट पकड़ लेता है। तीसरी वजह मॉइस्चर या पानी। वेट फ्लोर या फ्रिज के नीचे पानी हो तो शॉक और ज्यादा लगता है। अब क्या करें? सबसे पहले प्लग तुरंत निकालो, फिर टेस्टर या मीटर से चेक करो और इलेक्ट्रिशियन से प्रॉपर अर्थिंग और रिपेयर करवाओ। इग्नोर किया तो छोटी सी करंट 12 एक्सीडेंट बन सकती है। फॉलो करो और सेफ रहो।